हाँ तो भाइयों, क्या हाल है यार। जिन जिन लोगों ने पीएम पोल्ट्री फार्मिंग स्कीम के लिए फॉर्म जमा करवाए थे, उसके लिए एक बैड न्यूज़ है। इतनी भी बैड नहीं है, लेकिन उसमें हुआ ये है कि मैंने खुद जमा करवाए थे फॉर्म। और ये तकरीबन 4-5 महीने हो गए जमा करवाए हुए। तो जब मैं उनके पास गया हूँ और उनसे पूछा कि अभी तक आए नहीं, तो उन्होंने कहा कि जो हमारे अटक में शेड थे जहाँ पे चूजे पल रहे थे स्कीम वाले, तो सर्दी की वजह से बीमारी आई है अंडी, उसकी वजह से सारा चूज़ा मर गया। तो अभी उनके पास फ़िलहाल चूज़े नहीं है, इसलिए उन्होंने फॉर्म लेना ही बंद कर दिए हैं। तो अब वो और फॉर्म एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं जो उन्होंने पहले जमा कराए हैं उनके लिए। वो कह रहे थे कि अब दूसरे जो कई हैं पोल्ट्री फार्म वगैरह, उनसे रब्ता करेंगे, उनसे अरेंज हो गया तो फिर चूज़े सप्लाई करेंगे वो। तो अभी तो खैर वो कह रहे थे जो अक्टूबर नवंबर किसी को चूज़े नहीं दिए उन्होंने। तो ये थोड़ी बैड न्यूज़ थी। चलें, कह रहे थे कि आपके पास अब खुद जब हो गया अरेंज तो कॉल आ जाएगी। तो इंशाल्लाह जब कॉल आएगी तो फिर जाके ले आएंगे। कि पंजाब में 25 लाख यूनिट देने थे उन्होंने। तो इस वजह से अभी तरह जब वो बीमारी आ गई और मर गए, तो उस वजह से थोड़ी प्रॉब्लम हो गई। खैर चलें, कोई नहीं, इंशाल्लाह वेट करते हैं देखते हैं कब तक आते हैं।